अक्सर ही ये सवाल पूछा जाता है कि कौन था वो साहसी राजा जो बचपन में शेर के दांत गिनता था। आप भरत नाम के राजा को तो जानते ही होंगे। भारतवर्ष का नाम इन्हीं साहसी राजा भरत के नाम पे भारत पड़ा था। शायद यह भी पता ही होगा कि भरत बाल्यकाल में शेर के दांत गिनते देखे गए थे। असल में उनके बचपन में दो मित्र थे जो कि शेर थे। ये कैसे हुआ, इसकी कथा आज हम आपको सुनाते हैं। जब भरत की उम्र 11 वर्ष की थी, उस वक्त उन्हें संपूर्ण ज्ञान उनकी माता शकुंतला से मिला। वो उन्हें कई श्लोक और व्यवहारिक ज्ञान दिया करती थी। शकुंतला ने भरत को निडर, साहसी, उपकारी, यशस्वी बनने की प्रेरणा दी थी और वे अक्सर ही भरत को न्याय का मार्ग सिखाती थी। कहा करती थी, कभी किसी निरपराध प्राणी को नुकसान मत पहुंचाना और दुखी जनों की सेवा का कोई अवसर हाथ से जाने नहीं देना। सेवा भाव को सभी मनुष्य अथवा प्राणी के लिए समान रखना। एक दिन भरत जंगल घूमने गए। उन्हें शेर के बच्चे की रोने की आवाज सुनाई दी। जब वे उस आवाज को सुनते सुनते गहरी झाड़ियों को हटाते हुए बीच जंगल में पहुंचे, तब उन्होंने देखा 5 भालुओं ने 2 छोटे शेर के बच्चों को घेर रखा है। वे अपने माता पिता से बिछड़ गए हैं। जैसे ही उनमें से एक भालू ने बच्चे को झपटा मारा, दूर से एक तीर चलता हुआ आया और उस तीर ने पास पड़ी बड़ी सी चट्टान को तोड़ दिया। ये भरत द्वारा उन भालुओं को चेतावनी थी। अब सभी की आंखें बालक भरत पर आ खड़ी थी। 5 भालू बालक भरत पर आक्रमण करने उनकी ओर बढ़े। वैसे ही बालक ने फुर्ती से अपनी खड़ग से 2 भालुओं के शीश को धड़ से अलग कर दिया, जिन्हें देख अंतिम भाग गए। दोनों शेर के बच्चे बालक भरत के चरणों में आ गए। भरत ने प्रेम से उन्हें गले लगाया और सहला कर कहा, चलो हम तुम्हें भोजन देंगे और अपनी माता से भेंट भी करवाएंगे। शेर के बच्चों को गोद में लेके जैसे ही वो मुड़े, पीछे शेर और शेरनी खड़े थे। उन्होंने भरत को अपने भावों के जरिए आशीष और धन्यवाद दिया और भरत को उनके शिविर तक पहुंचाया। उसके बाद वे शेर के बच्चे भरत के मित्र बन गए। कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि प्रेम की भाव जानवर भी समझते हैं। प्रेम के जरिए मनुष्य एवं जानवरों के बीच की दूरी को भी मिटाया जा सकता है और आज के वक्त में मनुष्य ही मनुष्य का दुश्मन हो चुका है। भारतवर्ष में ऐसे कई राजा हैं जो अपने गुणों के कारण इतिहास रचा गए और भरत के नाम पर ही देश का नाम भारत पड़ा।